5 जून को सर हमें खांसी हो गई थी, तो हमने एक बार खांसी भाई, वो खांसी कि लिपस्टिक चाटने से खांसी सही हो जाती है। तो 6 जून को रात को हमने वाइफ की लिपस्टिक चाट के देखा तो वाकई में खांसी सही हो गई सर। बहुत बढ़िया दवाई का काम करती है। तुम्हारी कुछ भी ट्राई करो, जिनके पास, मेरे पास तो कुछ नहीं है। मैं आपसे कुछ मान सकता हूँ? मानेंगे, लेकिन अगर करेंगे नहीं तो पक्का करेंगे।